ठीक है सो मैं नाम उस्मान सर मेरा फेसबुक पेज उस्मान सर ऑफिशियल ते यूट्यूब चैनल उस्मान सर ऑफिशियल असा मैंने पे फिलहाल वधे रोड पे पता क्या करने वधे असा मैंने पे कितना असा मैंने पे पार्क जाफर हुसैन से मैं क्या कराऊं चक्कर लाऊं भी कोई काम करता हो लुगे हाँ इको थी दो भी छुट्टी में इको थी दो भी छुट्टी वैसे छुट्टी है मैं तो काम करना कहीं ते असा मैंने पार्क थोड़ा मूड बढ़ता करे मैं पार्क क्यों होते हैं या क्या करना है कोई दूसरे में फोटो शूट की फोटो कैमरे ना कोई में चंगे चंगे कम में आते जुलते हैं तो आपको दिखे नहीं जुलते हैं बस देहात की खूबसूरती वैसे चस सुनी देहात भी लेकिन शहर दी मेरे को थोड़ी शहर ज़्यादा भानी थी मतलब क्या मसला हो गया मेरा वो मैं ले भी मगर शहर से थोड़ी ज़्यादा भानी बैठी पता क्यों सामने पहाड़ इतना हूँ ही जब मेरे पैसे है कि और जब बारिश ही है वो साथ के मेरे वो जगह उम्र में चस दी फोन बताता थोड़ी ज़्यादा चस बनी खड़ी है असा पहुँच खाने था क्रिकेट का स्टेडियम नहीं है खाली ग्राउंड है ना क्रिकेट का ग्राउंड बंदे सफाई लगे होते नहीं भाई सफाई कोई नहीं चिकवाई लो आई भी जीवन के बाद देता है चलने चिकवाई नहीं देता ब्लॉक डी तो ब्लॉक सी का क्या मतलब है ब्लॉक डी है ब्लॉक सी मतलब ब्लॉक डी तो ब्लॉक सी पार्क है पहुँच चलते हैं फिर अंदर टिकट वगैरह होनी कि मैं तो वो बदे हो क्या मैंने रखा नहीं कि मैं दोस्त यार को अच्छा आज तक इधर देखो सही आप एक कुकनी देखो पहले यार पार को लड़ गया आगे बहुत चंगी जगह गया ऐसे ये बात तो देसी कुकनी रह गया था भाई कैसे मैं तो इतना बात मोर आ गया यही बात मोर है यार सारे तो मोर है ये सोना मोर है बात माशाल्लाह सही नहीं इनका कोई पता नहीं साहब को समझ नहीं आते भाई बात आगे बात भाई कुकड़ी चलो अगो ही बात तो बेजा मोर बैठ दिया मोर एक जब एक क्या मोर है ये ला ओ कूंज है वो आते था कुकड़े ये क्या है ओए होए कोई पता नहीं यार देख सकते हो क्या है सब कुछ समझ नहीं आता ये क्या है पता नहीं पहले तो मोर में छोटे मोर है ना साको पता नहीं ये भी ब्लैक शोल्डर अगो यार ये ब्लैक शोल्डर सारे बगैर इजाजत के अंदर में मरना ओए आए ओए ओए ये क्या है इधर ना ही काज लिखो तो बस 16 लिखो ना खाली ओए होए होए ओए आखिर में मोर है तो चिट्टा मोर है पता नहीं एक क्या है ब्लैक के अंदर मरना है ये बात तो चिट्टे कुछ होता है सारे ये मोर इतना ढके मोर पर बस कैसे गान अगे जब मैं ना ये 2017-18 जब आया ना उम्र कुछ 50 चीज़ आया था लेकिन हम खत्म है कशे कहानी इधर गई देख बस सारे झटके मोर पर था सारे मोर है असम कैमरे था सब कैमरे का कोई लगा था लेकिन तब मैं आखे गिटार पाइए थे मत्ता कोई होवे दिसदा कोई नहीं फिलहाल पार कुछ कोई नहीं दिसदा ए जाफर हुसैन ए तिता नहीं था सब को पता कम्युनिकेशन देख तस्वीर बना के दी सही है कि तिता नहीं हिंद सारे कुछ एक क्या है ग्रीन जावा
यार हिंद सारे मोर एक ही ग्रीन जगह पर ब्लैक शोल्डर सारे सिस्टम चेक करो है चेक करो है एक मिनट ठीक है थोड़ा जूम दिखाऊं तो है चेक करो सारे ढके मोर पर लिखी कोई ब्लैक शोल्डर कोई ब्लैक जावा तो कोई क्या सब कुछ समझ नहीं ये देखो एक कैमियो मोर है पता क्या मोर है सब कुछ समझ नहीं कोई ये पर्पल लैक ये क्या ये कुकर पे तो भी ये पहनते कुकर पे ये तो ये पहन सब कुछ पहले बहुत खूबसूरत ही पार्क पहले बहुत ज़्यादा खूबसूरत था और पता क्या मसला है सही गिटार पे लेकिन हालत नहीं खराब है क्या करे बना सा आए फोटो शूट करवाने इस दादा को बताओ ना एक भी गाना आगे बढ़ेगा मैं पता आज कितना मार गए सारे तो आपको एक अजीब चीज़ दिखावा आज दिखावा पढ़ो क्या लिखा करे वाइट डक्स डोनेट बाय नूरानी खान एटो लिखा करे मुर्गा बयान ये चेक करो ये डक्स चेक करो दे पे बाकी सारे वही चीज़ें भाई डक्स हैं ये बाकी पार ख़त्म थे पी जरी है ही बहुन कैमरा तो भाई आ गए हूँ जल्दी पाए देखो बजर नहीं दे यार आ गए शुक्र यार आज कोई मतलब कोई अच्छे से यार फोटो क्लिक कर दो यार हाँ क्या रेट चल रहा है इनका क्या सिस्टम होता है मतलब 20 वाले का 30 वाले का 50 वाले का HD होता है HD से नीचे होता है अच्छा तो 50 वाला जो होता है 50 वाला फुल HD होता है फुल HD फुल कार्ड है कर देना यही कहानी तुम्हारा कार्ड है हाँ है फिर हमें व्हाट्सएप कर देंगे कॉपी कर लो हाँ कॉपी चेक कर लो जा फिर उस्ताद तो मैं फोटो शूट तक करवाई खड़े हैं पता है कितने पैसे लगे 4.5 18 फोटो कितने 450 रुपया वो मोबाइल नहीं चुका मैंने पहले आते 10 रुपये गिनते 200 तस्वीर चुका आराम नाल 10 रुपये मतलब 10 रुपये की एक तस्वीर होती है 30 रुपये की एक तस्वीर महंगाई है खाना उठाओ ही को फोटो वगैरह बढ़ा के खा किधर से हो चिप्स वगैरह भूख लगे ना मिर्च क्या है नीचे बहुत सारे हूँ बदे देखो रोड दे बदे वो रोड पहले उन साइड को हूँ ये साइड को पता शहर को रूल फॉलो करना पड़ता ना आज जब लोग कहते हैं एंड उम्मीद करना सबको सारे ब्लॉग है पसंद सारे भाई ब्लॉग को लाइक करो शेयर करो वीडियो को फुल सपोर्ट